بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال إنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم الموصوف في التوراة ببعض صفته في القرآن إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا حرزا للأميين أنت عبدي ورسولي سميتك المتوكل ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاب في الأسواق ولا يجزي بالسيئة السيئة ولكن يعفو ويصفى صدق الله العظيم. محبت کے یوں جس نے دریا بہائے محبت کے یوں جس نے دریا بہائے دل ان کا بھی چھینا جو سر لینے آئے بندہ نوازی کے جوہر دکھائے خود کھا کے جوں جواہر لٹائے خوشی اپنی غیروں کے غم میں بلا دی دیا درد جس نے اسے بھی دعا دی. سامعین حضرات میرے تو قبل بھی تساں احباب نے جماعت دے ابھرتے ہوئے نوجوان خطیب اپنے خیالات کا اظہار کر چکے اور میرے تو بعد انشاءاللہ تعالی ساڑی جماعت دے نوجوان خطیب حضرت مولانا الیاس مدنی صاحب حافظہ اللہ وہ تشریف فرمان ہے. اللہ تعالی سب علماء دا آ کے بیان کرنا اور تساں احباب دا آ کے سننا اللہ ساڈے سارے دی حاضری نو اپنی بارگاہ چ قبول کر کے قیامت نو ذریعہ نجات بنائے. اور مفکر اسلام قائد علی حدیث اور میرے انتہائی پیارے بھائی بڑے بھائی قاری محمد حنیف پٹی صاحب حافظہ اللہ جو کہ تشریف لے آئے اللہ تعالیٰ انہاں نوں صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے اور انہاں دی صدارت دے اندر اج دا پروگرام ہو رہا ہے. میرے ذمے حضرت نے مضمون لگایا ہے سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تے نال انہاں یہ بھی کہا کہ سپیکر اتلے چلن رہے نے ہاتھ تھوڑا رکھنا ہے. کیوں کرنی صاحب یہ پتہ نہیں مینو یہ کیوں اسپیشل کیا جاتا بھی ہاتھ ہلا کے میں کنہ کو پارا رکھ رہا ہے ایویں بس نہ وہ لوکاں دے ڈرنا ہی ڈرنا ہے اپنے بھی میرے ڈرے نے میرے پریشان نہ ہویا کرو. اپنی دکان تے بندہ اپنا سودا تے ویچ سکدا ہے کہ نہیں بولو نا کسی دی دکان دا سانوں کی لگے. تو میں انشاءاللہ تعالی سیرت دے ہی موضوع تے چند گزارشات کراں گا. جمعہ پڑھایا ہے جمعہ تھانوں پتہ جمعہ والے دن ویسے خطیب دا جمعہ پڑھا کے بس ہو جاندا مغرب تو بعد پھر فیصلہ آباد درس سی ہن ایتھے وے اس تو بعد میں سمندری دے کول پہنچ رہا ہوں وہ چوک خیالی اوتھے آخری تقریر ہے اس تو بعد میں راتوں رات ملتان پہنچنا ہے کل زور تو بعد ایک مسجد دا افتتاح ہے رات پھر ڈیرا غازی خان ہے قاری عبدالرحیم کلیم صاحب کی کانفرنس. تو لہذا بس بس ہو گئی ہے اللہ تعالیٰ بس یہ دن رات دے سفر قبول کر لے اچھی کہہ دو آپ. نبی دی سیرت تے ہون تک 500 کتب لکھی جا چکی اور بڑے بڑے سیرت نگارا نے بڑیاں بڑیاں کتاباں لکھیاں. ایک کتاب نا حال دے اندر تھوڑی دیر پہلے آئی ہے سبل الہدیٰ والرشاد فی سیرت خیر العباد
अरबी के अंदर है 14 जिलद के अंदर, और उस बंदे ने मोती परोज दिते ने। लेकिन वह आखिर ते जाके आंदा है मेरी भी बस हो गई है, लेकिन पैगंबर की सीरत मेरे को बयान नहीं हुई जिस तरह बयान करन दा मकसद सी। बर्रे सगीर पाको हिंद के अंदर पहली सीरत ते किताब लिखन वाला वो अहले हदीस दा सरे ख्याल मौलाना काजी सुलेमान सलमान मंसूरपुरी रहमतुल्लाह अलैह सन, जिन्होंने रहमतुल आलमीन के हवाले के नाल तीन हिस्सों किताब लिखी, और जिन्हें रहमतुल आलमीन नहीं पढ़िया उन्हें पैगंबर की सीरत को हकीकत पढ़िया ही नहीं। रहमतुल आलमीन दर बिला नागा एक सफा दो सफे पढ़ने चाहिए ने सानू अगर नबी की सीरत पढ़नी। वो लिखते ने जिदे बाप का नाम अब्दुल्ला होए, मां का नाम आमना होए, दाइया का नाम हलीमा होए, जिन्हें अबूदीयत के खून विचों वजूद पाया होए, अमन वाली गोद च जन्म लिया होए, हिलम वाला दुध पीता होए, उन्हें मुहम्मद ही किया जा सकता है और कुछ नहीं किया जा सकता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आपकी सीरत आपकी सूरत पूरी कायनात विचो आला भी है, बाला भी है, औला भी है, अफजल भी है। कुरान ने कहा वह इन्नका लाला खुलुक अज़ीम, सीरत का एक पहलू है अखलाके मुस्तफा, ते खुलक की जमा अखलाक है। अखलाक का ताल्लुक बंदे की जबान के नाल भी है, ते अखलाक का ताल्लुक बंदे के किरदार के नाल भी। अम्मा जी आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा दे कोलों पुछण वाले पुछया माँ जी नबी दा अखलाक की, ते अम्मा जी ने फरमाया अमा तकरा उल कुरान, क्या तू कुरान नहीं पढ़दा? वो कहन लगे कुरान ते रोज़ ही पढ़ना। फरमाया काना खुलुकुहुल कुरान, पूरे दा पूरा कुरान नबी दा अखलाक है, आका दी सीरत है, नबी दा किरदार है। हुण जिस बंदे दी जबान अच्छी नहीं उन्हों की आने तेरा अखलाक अच्छा नहीं। एक बंदा गालियां देंदा लड़दा है तो उन्हों यही किया जाता ना भी तेरा अखलाक अच्छा नहीं। हुण जिस जिस चीज़ का जबान का ताल्लुक है ना, झूठ का ताल्लुक जबान के नाल है, जिहड़ा बंदा झूठ बोलता है उहदा अखलाक अच्छा नहीं, जिहड़ा बंदा गीबत करता है उहदा अखलाक अच्छा नहीं, जिहड़ा बंदा चुगली करता है उहदा अखलाक अच्छा नहीं, जिहड़ा बंदा ऐब जोई करता है अखलाक अच्छा नहीं, जिहड़ा बंदा बदगुमानी करता है उहदा अखलाक भी अच्छा नहीं, जिहड़ा इंसान झगड़ता है हसद करता है बुगद रखता है अखलाक अच्छा नहीं। नबी अली सलाम की हदीस है सही मुस्लिम के अंदर, हज़रत अबू हुरैरा अन अबी हुरैरा तकाल कल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इय्याकुम वज़न्न फ़इन्न ज़न्न अक़ज़बुल हदीस, बदगुमानी को बच जाओ, बदगुमानी दुनिया का सब तो वड्डा झूठ है। कुरान ने की किया या अय्युहल्लज़ीना आमनु इज्तनिबू कसीरम मिनज़्ज़न्न इन्न बाज़ज़्ज़न्न इस्मु वला तजस्सु वला यक्तब बाज़ुकुम बाज़ा अयुहिब्बु अहदुकुम अन याकुल लहम अखीहि मैतन फकरहतुमूहु वत्तकुल्लाह। ईमान वाले हो बदगुमानी छड़ दे, बदगुमानी गुनाह है। हदीस आंदी है बदगुमानी अकज़बुल हदीस, सब तो वड्डा झूठ है। हुण बदगुमानी है की है? कई बंदे चार दिन नमाज़ा पढ़ लैन ना तो जन्नत दोज़ख दे टिकट लोगों दी जेबां ही पाण लग पैंदे ने, फलाना दोज़ की है फलाना जन्नती। सही बुखारी की रवायत है अल्लाह ने जिन्हों तू जहनमी आना ना वो जन्नत च जाएगा तो तू सीधा ही जन्नत च जाएगा। जिदे बारे तू गुमान करना है जहनमी है, तू जन्नत ते जहनम का ठेकेदार है, जन्नत जहनम का मालिक ते मैं वा तू नहीं। तो लिहाजा ये नेकियां ते मान ना कीजिए, नमाजा ते मान ना कीजिए, सारा कुछ करके भी रब नूं तन्हाई च बह के यही गल क्या करो अल्लाह कुछ भी नहीं किया। ये सब तो वड्डी अकलमंदी है। क्यामत नूं नमाजा ना काम नहीं बनना, ना नेकियां ना रोज़िया ना हज्जा ना ज़कातां ना नहीं, क्यामत नूं गल बननी है ते रब दी रहमत दे नाल बननी है।
ये रब नू क्या करो, अल्लाह अपनी रहमत नू शामले आर रखी ते क्यामत नू अल्लाह सारे गुनाह माफ कर। तो मैं बात कर रहे हैं वला तहससु, ऐब जोई ना करो, ऐब ना लभ्या करो। कई बंद ड्यूटी रब ने लाई है, नमाजा पढ़ी जाते हैं, लोगों के ऐब लभी जाते, ये बहुत बड़ा गुनाह है। जो देखते हैं लोगों के ऐबो हुनर, जब उनकी पड़ी अपने ऐबों पे नजर तो जमाने में को बुरा न रहा। ऐ गिरेबान जेड़ा ना, इन्हू खोल के वेख्या कर भी जेड़ा गुनाह मैं किसी का बयान कर रहा हूं मेरे च भी है कि नहीं। किसी का तेनू छतीर नजर, अपना छतीर नजर नहीं आता तो दूजे का तिनका भी नजर आ रहा है, अजीब जी बात। वला तजस्सु, जासूसी ना करो, इतों गल सुनी दूजे अगे ना करो, गल भी अमानत और इन चुगली भी किया जाता, इतों सुनी दूजे ने दसी, तीसरे ने दसी, चौथे ने दसी। रोटी हजम कर लेने किसी मुसलमान भाई की खा गल हजम नहीं करते। वला तनाफशु, लड़ो ना, जेडे लड़ते ने उन्हों का अखलाक अच्छे नहीं अच्छे। वो हल्का यारा तो बरेशम की तरह नरम, रजमे हक्को बातिल हो तो फौलाद है मोमिन। मोमन जेड़े ने वो आपस नरम, बेगानिया वास्ते गर्म, असी आपस गर्म, लोगों वास्ते नरम। वला तहासदु, हसद ना करो, इन्नल हसद याकुलुल हसनात कमा ताकुलुन नारु अल हतम, हसद थोड़िया नेकिया नु इवें खा जाता जिवें सुकिया लकड़ियां नु अग खा जाता। वला तबाखजु, बुगद ना रखो, दिला चो बुगद कर दो, हर मुसलमान भाई के बारे च अपना दिल साफ कर लो। वला तदाबरू, मूँह ना फेरो, एवं मूँह फेर के लंघ जाए, बल्कि जेड़ा मिले अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्ला, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्ला, अस्सलाम वालेकुम। हुण मूँह नहीं फेरना, बुगद नहीं रखना, लड़ना नहीं, हसद नहीं करना, ऐब जोई नहीं करनी और बदगुमानी नहीं करनी, चुगली नहीं करनी, गीबत नहीं करनी। रहना किवें में, फरमाया कूनु इबादल्लाही खुआना, आपस भाई भाई बन के रहो। अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम, मुसलमान मुसलमान का भाई। मुसलमान कौन है? मन सलीम अल मुस्लिम ऊन मिल निशान ही व यादे ही। मुसलमान वो ही है जिदे हाथ से जबान को दूजा मुसलमान महफूज है, जिहड़ा हाथ ना भी तकलीफ पहुंचाता जबान ना पहुंचाता, कादा मुसलमान है? ये नमाजा क्यों पढ़ना? इस वास्ते क्या है भाई भाई बन। ला यज़लमुहु वला यख़ज़लुहु वला यहक़िरुहु, कोई मुसलमान किसी मुसलमान पे जुल्म नहीं करता, हकीर नहीं समझ, किसी मुसलमान दूसरे हकीर नहीं समझता, जुल्म नहीं करता, जलील नहीं करता किसी मुसलमान। एक मुसलमान किसी मुसलमान वो कोल मौजूद नहीं, उसकी पगड़ी उछाल रहा, उन्हें जलील कर रहा, उसके ते इल्जाम ला दिया, कहदा मुसलमान? अगे फरमाया अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम ला यज़लमुहु वला यख़ज़लुहु वला यहक़िरु, कुल्लुल मुस्लिमी अलल मुस्लिमी हरामुन दमुहु इर्ज़ुहु व मालुहु। मुसलमान दा मुसलमान ते खून हराम है, मुसलमान दी मुसलमान ते इज्जत हराम है, माल हराम है। अत्तक्वा हाहुना व युशीरु इन्नल्लाह ला यंज़िरु इला सुवरिकुम वला इला अजसामिकुम वला कि यंजुरु इला कुलूबिकुम व अमालिकुम अत्तक्वा हाहुना व युशीरु इला सदरी। अल्लाह थोड़िया खूबसूरतियां वाल नहीं वेंदा, थोड़े माल वाल नहीं वेंदा, थोड़े हुसनो जमाल वाल नहीं वेंदा, बल्कि की वेंदा कि थोड़े दिलां च मेरा डर भी है कि नहीं, तकवा भी थोड़े दिलां च है कि नहीं। मेरे भाइयों ये हदीस लंबी के जेड़ियां जेड़ियां बुराइयां इस हदीस मौजूद ने बंदे च पाईयां जांदियां ने उहदा अखलाक अच्छा नहीं। नबी अली सलाम ने अपना अखलाक ही मक्के वालियां दे सामने बयान कीता, सीर मक्के वालियो हल वजत मुनी सादी कनो काजीबा, उन्हें सुचा पाया झूठा, कहने लगे मा जर्रबना का इला सिदका, तेरे अंदर सच्चाई तो अलावा कुछ वेखे ही। पर मैं कहां सफा पहाड़ी की बैक साइड तो लश्कर हमला करने वाला, मान लो कि कह लगे मान लांगे बगैर वेख तो, जवाब आया साड़ियां अखा धोखा खा सकती ने, मुहम्मद तेरी जबान झूठ नहीं बोल सकती। कह लगे फिर गम ही सीधा हो गया कि इन्ना थानू अन्ना इतमाद है मेरे से, तो फिर मैं कोई गल कह फिर तो तुम मान ही लवो, ऐ दसो जी। फरमाया कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह।
मके वाले ला इलाहा इल्लल्लाह कह दियो तुफलेहू तमलिकून अल अरब वल अजम तुसी अरब व अजम दे मालिक बन जाओगे फलाह पा जाओगे। जदों जग्गा दे पीर दी आवाज उन्हां दे कन्नां नाल टकरांदी है ते अगों जवाब की आउंदा इन्नहुम कानू इज़ा कील लहुम ला इलाहा इल्लल्लाहु यस्तकबिरून व यकूलून अइन्ना लता ले शायरी मजनून। आज अल्लाह कहन लगे इस मजनू दे पागल दे आखे लग के असी अपने 360 छड़ दईए इहदे एक नू मन लईए। किड्डी अजीब गल है, साडे इन्ने मिल के भी कुछ नहीं करदे ता कल्ला ही सारा कुछ करी जांदा। रौला ते असल इह ही सी ना, हुण अगे रौला क्यों नहीं पिया? रौला तो हुण पिया जदों ला इलाहा इल्लल्लाह गया। तो जिथे जिथे रौला पिया ना उत्थे फिर तुहानू पता लड़ाई हुई। हुण भी किसे नू आखो मुश्किल कुशा अल्लाह, हाजत रवा अल्लाह, मुख्तारे कोल अल्लाह, गंज बख्श अल्लाह, रंज बख्श अल्लाह, लजपाल अल्लाह, गरीब नवाज अल्लाह, गौसे आजम अल्लाह, कहेगा जी गल ना मनीए भाभी आ। आंदे ने कि नहीं बोलो तो सही, ये अल्लाह नहीं सारा कुछ मनी जाते ही भाभी आ, यदि गल ना मनी आखे ना लगे। नबी इस्लाम का भी तो यही कसूर है ना, पहलू की आते हैं सादिक उल अमीन तेरे वर्गा सच्चा कोई नहीं, हुण की आते ने वकालल काफिरून हाजा साहिरुन कज़्ज़ाब। माज अल्लाह मुहम्मद तू झूठा है, तू जादूगर है। पहलू की आते हैं बोलो, पहलू आंदे सन तू सच्चा है, हुण की आंदे ने तू झूठा है। माज़ अल्लाह क्यों आखिया है? कोई नबी दे रिश्ते दे लैन देन दा रौला है? ओ बोलो, कोई बादशाही दा रौला है, सीर दा रौला है? रौला कुरान दसदा है आजा अलल आलिहता इलाहं वाहिदा, आजा अलल आलिहता इलाहं वाहिदा इन्ना हाजा लशैयुन उजा। एक किड्डी अजीब चीज है, अजीब गल है, इन्ने छड़िए तेरे एक नू मनिए। मैं सदके नबूवत दा एलान करके मुहम्मद ने पूंडा दी खखर हलाई। ये जेडे मुशरक होंदे ने ना पूंड होंदे ने, पूंड बोलदे ने। मैं सदके नबूवत दा एलान करके मुहम्मद ने पूंडा दी खखर हलाई। यहूदी ईसाई ईरानी तुरानी मक्की हाशमी हिंदी चीनी मलाई बने सारे दुश्मन लहू ते तिहाए। फड़ो मारो मारो दुहाई दुहाई ए साडे इलावा दबे अदब जमिया लई फिरदा इको खुदा दी खुदाई। हुण आवाज आ रही अल्लाह ने महबूब जी मेरी वजह तो इन्हें थानू मजनू आख्या, दीवाना आख्या, शायर आख्या, माज अल्लाह पागल आख्या। थानू मेरी वजह तो इन्हों ने कहा कि ना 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 ये आखे नहीं लगना, मेरी वजह तो सारा कुछ कज़्ज़ाब किया शायर किया। हुण जवाब तुसा नहीं देना, मैं देना। इन्होंने किया लिशा इरी मजनून। हुण जवाब आ रहा है अल्लाह दे ने नून उथे की क्या लिशा इरी मजनून, इथे क्या नून। वल कलमी वमा यस्तुरून मा अंत बिनेमति रब्बी कभी मजनून व इन्न लकल अजरन गैर ममनून व इन्न कल अला खुलो के नाजी। नूर मैनू दुआत की कसम है, अजे तो स्याही नहीं लई।
सोनिया मैनू दवात दी कसमे वल कलम मैनू कलम दी कसमे जेड़ी सत्रा बन के लिख दी है ये आते ने तू मजनू है लेकिन मा अंत बिने माते रब्बी का भी मजनून मेरे आ महबूबा असी थानू मजनू आख्या भी नहीं ते मजनू लिखिया भी नहीं जेड़े मजनू हुंदे ने पागल हुंदे ने उन्हां दियां नेकियां दे मुल ही नहीं पैंदे उन्हां दियां नेकियां दे अजर नहीं मिलदे वाई इन लकल आजरन गईरा ममनून असी तेनू अजर इन्ना देंगे जेड़ा कदी मुकेगा ही नहीं क्यों वही न कला अला खोलो के नाजी क्योंकि तुही खुल के अजीम दे पैक करो हुण सब तो पहले बंदे दे अखलाक दा पता करना है ना तो उहदी बीवी को करो भी चौरी अरन दा अखलाक किवें दा बोलदे नहीं इहदे तो करीबी रिश्ता दे होर कोई नहीं ना जिन्ना बीवी खावन नू जानदी है रूहे जमीन ते कोई नहीं जानता ते अम्मा जी आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अनहा को पूछिए नबी दा अखलाक पहलू ते कहना कान खुलुकुल कुरान पूरे दा पूरा कुरान नबी दा अखलाक दूजी रवायत की है अम्मा जी फरमादियां ने पूरी जिंदगी मेरे पैगंबर ने किसे बीवी नू ऐसरा भी नहीं कीता पूरी जिंदगी यानी एक चपेड़ नहीं मारी तो बीवियां किनिया हैं नौ ग्यारह तेरह तीन रवायतां हुण एक बंदे दियां तेरह बीवियां हुण ते तेरह दे विचों एक भी बीवी नहीं आंदी मनु ने आका ने मारिया तो तुसी माशाल्लाह एक ही होए तो तुसी कई कई यार कुट छड़ी है बोलते नहीं जिस बंदे का बाहर जोर ना चढ़े वह बुढ़ी दे आण के चाड़ लैंदा ये बीवी नूं कई बंदे कुटना इबादत समझदे लेकिन यह सरासर ज्यादती है सुन लो जेड़ा बंदा अपनी बीवी नू मारदा ना वह कायनात की बड़ी वड्डी खाचे वह बंदा नहीं मैं सही कह रहा तो फिर अज किसी की धी नू तू मारना है तो जिहड़ियां घर जमियां नहीं कल नू किसे नू नहीं देनियां ये मकाफा ते अमल है जिस टोपे देना उस टोपे लैना भी है अज किसी की बेटी नू तू देख दुख देना किसी की बेटी नू तू मारना गाला कढ़ना है ते तेरियां किहे घर जाणगियां इन्हां नाल भी ओवें ही होणियां ना होए ते मैनू फड़ ले जिस टोपे देना उस टोपे लैणा भी पैणा है तू किसी की विआह के घर चांदी है ते उहनू तू दुख देना मारना है मेरे भाईओ नबी दा अखलाक कितना अच्छा है अम्मा जी आयशा फरमांदियां ने कदी किसे नू नबी अली सलाम ने अज तक चपेड़ मारी नहीं झगड़ा हो गया ना बाज़ दफा गुस्से हो गए नाराज ते आप चुप करके घरों बाहर निकल गए किसे बीवी नू नबी ने गाली नहीं दित्ती झिड़किया नहीं पैगंबर दी सीरत नू अपनाइए अगर तू रोज बीवी नू बिला नागा गाला कढ़ना ना तो तेरिया नेकियां उहदे खाते ही लिखिया जा अगर वह अगों ना बोले क्योंकि गाली देना है कोई छोटा अमल है गुनाह है अगर तू आज गाली देना है सुन लो ध्यान ना कयामत के दिन तेरिया नेकियां उन्हों दितियां जाणगियां असी इन्हों ममूली के समय जेड़ा बंदा बीवी नू चिड़कदा है बीवी ते नजायज जुलम करदा उहदा ताल्लुक नबी दी सीरत दे नाल नहीं नंबर दो अम्मा जी आयशा दे कोल कबीला बनी सवाद दा बंदा आ जांदा आन के आंदा मां जी नबी दा कोई जिंदगी दा वाकया सुनाओ अम्मा जी फरमांदियां ने हफ्सा दा दिल करदा सी आका मेरे हत्थां दी रोटी पकी खाण ते मेरा दिल करदा सी मैं आका दी रोटी पका के दियां ते हफ्सा दा नाश्ता नबी अली सलाम नू बड़ा पसंद सी अम्मा जी हफ्सा ने एक दिन नाश्ता भेजिया प्याले दे अंदर लौंडी देण वास्ते आउंदी है ते अम्मा आयशा ने प्याला फड़ के भुआ के मारिया वारी मेरी घर मेरा हफ्सा कौन है नाश्ता घलन वाली तुहानू पता सौंकण सौ किन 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 मैंने चिंगारी हुंदा सौ चिंगारी इकट्ठी करो तो एक सौंकण बनती
ਤੁਸੀਂ ਸੋਮਵਾਰ ਨੂੰ ਤਾਂ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰਾ ਖਿਆ ਹੈ ਲੋੜ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਬੀਬੀਆਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਨਾ ਸੌਂਕਣ ਕੀ। ਆਕਾ ਅਲੀ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਆਇਸ਼ਾ ਇਹ ਟੁੱਟਾ ਪਿਆਲਾ ਤੂੰ ਰੱਖੇਗੀ, ਤੇਰਾ ਸਬੂਤਾ ਹਫਸਾ ਵੱਲ ਜਾਏਗਾ। ਨਾਲੇ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਮੇਰੇ ਐਸ਼ ਚ ਹੋਇਆ, ਮੇਰਾ ਐਸ਼ ਚ ਹੋਇਆ, ਆਪ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਪਿਆਰ ਸੀ ਅੰਮਾ ਐਸ਼ ਤੇ। ਖਾਦਮ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛ ਲਈਏ ਨਬੀ ਦਾ ਅਖਲਾਕ ਕੈਸਾ, ਖਾਦਮ ਕੌਣ ਹੈ? ਹਜ਼ਰਤ ਅਨਸ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਂ ਨੇ, ਅਨਸ ਦੀ ਮਾਂ ਨੇ ਰੱਬ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗ ਕੇ ਲਿਆ ਸੀ, ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਦੇ, ਉਹਨੂੰ ਤੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਦੀਨ ਵਾਸਤੇ ਵਕਫ ਕਰ ਦਿਆਂਗੀ, ਅਤੇ ਤੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾ ਵਕਫ ਕਰ ਦਿਆਂਗੀ। ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ, ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ। ਅੰਮਾ ਜੀ ਹਜ਼ਰਤ ਅਨਸ ਦੇ ਵਾਲਦਿਆਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਅੱਲਾ ਕਲੀ ਸਲਾਹ ਤੋਂ ਅਸਲਾਮ ਜਦੋਂ ਮੱਕੇ ਮਦੀਨੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਅਨਸਾਰੀ ਆਣ ਕੇ ਕੋਈ ਕੋਈ ਤੋਹਫ਼ਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਾ, ਕੋਈ ਕੋਈ ਤੋਹਫ਼ਾ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਾ, ਕੀਮਤੀ ਤੋਂ ਕੀਮਤੀ ਤੋਹਫ਼ੇ, ਅਤੇ ਅਨਸ ਦੀ ਮਾਂ ਉਮੇ ਸੁਲੈਮ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਅਤੇ ਆਣ ਕੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਨਿੱਕੇ ਜਿਹੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲਿਆ ਅਤੇ ਜੱਗਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਕੋ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਮਹਿਬੂਬ ਜੀ ਇਹ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕਬੂਲ ਕਰੋ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ, ਇਹ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨੂੰ ਕਬੂਲ ਕਰੋ ਨਾ, ਇਹ ਬੱਚਾ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰੇਗਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਨਸ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਨੇ 10 ਸਾਲ 10 ਬਰਸ ਨਬੀ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕੀਤੀ। ਪੁੱਛਿਆ ਅਨਸ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੂੰ ਕੈਸਾ ਪਾਇਆ, ਆਂਦੇ ਨੇ 10 ਸਾਲਾਂ 'ਚ ਕਦੀ ਉਹਨੇ ਉਫ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਗਾਲ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਕਦੀ ਬੋਲੇ ਨਹੀਂ, ਖਾਦਮ ਨੌਕਰ ਨਾ ਬੋਲਦੇ ਨਹੀਂ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਹੈ ਨਾ ਨਿੱਕੀ ਨਿੱਕੀ ਗੱਲ। ਅੱਗੇ ਦੂਸਰੀ ਰਵਾਇਤ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੀ ਨਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਨਸ ਆਂਦੇ ਨੇ ਓਏ ਅਨਸ ਕਹਿ ਕੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬੁਲਾਇਆ, ਓਏ ਅਨਸ ਉਰਾ ਗੱਲ ਸੁਣ। ਆ ਕਈ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਨਾ ਬੋਲੀ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹ ਤੂੰ ਤੂੰ ਕਰਕੇ ਬੋਲਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਵੇਖਦੇ ਵੀ ਕਿਹੜੀ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਹੈ। ਇਹ ਤੂੰ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ 'ਚ ਬੜਾ ਫਰਕ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਮੋਬਾਈਲ 'ਤੇ ਫੋਨ ਸੁਣਨਾ ਨਾ ਫੋਨ, ਅਤੇ ਕਈ ਬੰਦੇ ਵਿਚਾਰੇ ਹੋਰ ਬਾਈ ਯੂਸਫ ਪਸੂਰੀ ਬੋਲ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਜੀ ਜੀ ਉਹ ਹੀ ਬੋਲ ਰਿਹਾ, ਹੋਰ ਫਿਰ ਤੇਰਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ? ਮੈਂ ਠੀਕ ਹੈ। ਹੈ ਕਈਆਂ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਹੀ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਵੀ ਹੁਣ ਗੁੱਸਾ ਕਰਨਾ ਛੱਡ ਦੇ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਉਹਨੇ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦਾ ਵਾਹ ਪੈਣਾ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬੁਲਾਓ ਤੁਸੀਂ ਕਰਕੇ ਬੁਲਾਓ, ਤੁਸੀਂ ਤੂੰ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ 'ਚ ਬੜਾ ਫਰਕ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਨਸ ਆਂਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪੈਗੰਬਰ ਨੇ ਤੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ, ਓਏ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ, ਓਏ ਅਨਸ ਉਰਾ ਗੱਲ ਸੁਣ। ਇੱਕ ਰਵਾਇਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਉਫ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ, ਉਫ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਕਮਤਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਨਸ ਆਂਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਪਾਣੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਲੋਟੇ 'ਚ, ਅਤੇ ਲੋਟਾ ਮਿੱਟੀ ਦਾ ਸੀ, ਹੱਥੋਂ ਛੁੱਟਿਆ ਥੱਲੇ ਡਿੱਗਾ ਟੁੱਟ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅਨਸ ਤੇਰੀ ਖੈਰ ਨਹੀਂ। ਆਂਦੇ ਨੇ ਨਜ਼ਰ ਉਠਾਈ, ਲੋਟੇ ਦੇ ਟੁੱਟਣ ਦਾ ਪਤਾ ਨਬੀ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਦੀ ਸਲਵਟ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ, ਆਕਾ ਦੀ ਮੁਸਕਰਾਹਟ ਤੋਂ ਲੱਗਿਆ। ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਮੁਸਕਰਾਏ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਅਨਸ ਤੇਰੇ ਕੋਲ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਾਠੀ ਰੱਖੇ ਨੇ ਡੇਰਿਆਂ 'ਤੇ, ਖਾਦਮ ਰੱਖੇ ਨੇ, ਨੌਕਰ ਰੱਖੇ ਨੇ, ਗਾਲ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਕਈ ਬੋਲਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਸਿਆਬਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਮਤਾਫ ਅਨਿਲ ਖਾਦਿਮ, ਅੱਲਾ ਰਸੂਲ ਨੌਕਰ ਖਾਦਮ ਹੋਏ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਗਲਤੀ ਹੋ ਜਾਏ ਕਿੰਨੀ ਦਫ਼ਾ ਮਾਫ਼ ਕਰੀਏ? ਫਰਮਾਇਆ ਊਫ ਕੁੱਲ ਯੌਮਿਨ 70 ਮਰਾ, 70 ਮਰਤਬਾ ਵੀ ਤੇਰੇ ਨੌਕਰ ਕੋ ਗਲਤੀ ਹੋ ਜਾਏ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦੇ, 70 ਮਰਤਬਾ, ਤੁਸੀਂ 7 ਦਫ਼ਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਬੋਲਦੇ ਨੇ। ਨਿੱਕੀਆਂ ਨਿੱਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੋਂ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਪਿੰਡੀ 'ਚ ਕੋ ਨਾ ਨੌਕਰਾਨੀ ਸੀ, ਛੋਟੀ ਬੱਚੀ ਸੀ, ਉਹ ਕਿਤੇ ਪਿੰਜਰੇ 'ਚੋਂ ਤੋਤਾ ਉੱਡ ਗਿਆ, ਅਤੇ ਦੋਵੇਂ ਜੀ ਚੰਗੇ ਭਲੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ, ਉਹਨਾਂ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ ਬੱਚੀ ਮਾਰ ਛੱਡੀ, ਅਤੇ ਤੋਤਾ ਕਿ ਉੱਡ ਗਿਆ, ਉਹ ਕਿਤੇ ਪਿੰਜਰਾ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਬਾਈ, ਜੱਗਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਦਾ ਅਖਲਾਕ ਖਾਦਮ ਦੇ ਨਾਲ ਵੇਖੋ, ਬੀਵੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵੇਖੋ, ਅਤੇ ਜੱਗਾਂ ਦੇ ਪੀਰ ਰੱਬ ਦੇ ਹਬੀਬ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦਾ ਅਖਲਾਕ ਦੁਨੀਆ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਵੇਖੋ। ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆ ਗਿਆ ਮਸੇ ਨਵੀ ਚਾਣ ਕੇ, ਉਹਨੇ ਪਿਸ਼ਾਬ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਅਤੇ ਸਿਹਾਬਾ ਕੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਮਸਜਿਦ ਹੈ ਮਸਜਿਦ, ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾਓ, ਇਹਨੂੰ ਤਸੱਲਾ ਨਾ ਪਿਸ਼ਾਬ ਕਰਨ ਦਿਓ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਸਾਡੀ ਮਸੀਤੇ ਕੋ ਆਣ ਕੇ ਪਿਸ਼ਾਬ ਕਰੇ ਅਤੇ ਆਹ ਕੁੱਟ ਕੁੱਟ ਕੇ ਉਹਦਾ ਦੂਜਾ ਵੀ ਵਿਛੇ ਕੱਢ ਛੱਡਣਾ, ਸਾਡਾ ਅਖਲਾਕ ਤਾਂ ਇਵੇਂ ਦਾ ਹੋਵੇ ਨਾ।
ਆ ਕੋਈ ਦੂਜੇ ਮਜ਼ਹਬ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਆਣ ਕੇ ਕੋਈ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਲੈਣ ਤਾਂ ਪੈਰ ਨਾ ਨਾ ਮਿਲਾਉਣ ਤੇ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਕਰਖਤ ਬਾਬੇ ਨੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੱਲ੍ਹ ਨਾ ਇੱਥੇ ਆਈ ਤੂੰ ਤੈਨੂੰ ਪੈਰ ਮਿਲਾਉਣ ਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਉਹ ਆ ਗਿਆ ਬਾਬਾ ਜੀ ਉਹਨੂੰ ਦੋ ਚਾਰ ਦਿਨ ਕੋਈ ਨਮਾਜ਼ ਤੇ ਪੜ੍ਹਨ ਦਿਓ ਆਪੇ ਸਹੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਉਹਦਾ ਆਉਣਾ ਹੀ ਸਾਡੀ ਮਸਜਿਦ 'ਚ ਬੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਬੋਲਦੇ ਨਹੀਂ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਦੋਂ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰੋਗੇ ਨਾ ਫਿਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਲੋਕ ਆਉਣਗੇ ਆਸਤਾ ਆਸਤਾ ਸਿੱਧੇ ਹੋ ਜਾ ਮੌਲਾ ਇਸਮਾਇਲ ਸਲਫੀ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਅਲੈਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਜਿਸ ਪਿੰਡ 'ਚ ਇੱਕ ਅਹਿਲ ਹਦੀਸ ਉੱਥੇ ਮਸਜਿਦ ਬਣਾ ਦਿਓ ਜਮਾਤ ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਹੀ ਬਣ ਜਾਏ ਹੁਣ ਸਾਡੀ ਮਸਾਜਿਦ 'ਚ ਅਕਸਰੀਅਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਦੂਸਰੇ ਭਾਈਆਂ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਉਹਨਾਂ ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਲਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਮਾਤ ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਹੀ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਪਿਸ਼ਾਬ ਕਰਨ ਦਿਓ ਜਦੋਂ ਉਹਨੇ ਪਿਸ਼ਾਬ ਕਰ ਲਿਆ ਤੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਲੋਟਾ ਭਰ ਕੇ ਪਾਣੀ ਦਾ ਉੱਥੇ ਬਹਾ ਦਿਓ ਪਾਣੀ ਬਹਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਇਹਨੂੰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਘਰ ਇੱਥੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜੀ ਦੀ ਹੈ ਪਿਸ਼ਾਬ ਨਹੀਂ ਕਰੀ ਦੇ ਤੇ ਚਲਾ ਜਾ ਗੋਨਾ ਕਰੀ ਤੇ ਜਾਣ ਲੱਗਿਆ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁਣ ਜਾਵਾਂ ਕਿੱਥੇ ਰਹਿ ਤੇਰੇ ਜੋਗਾ ਗਿਆ ਵਾਂ واشهد ان اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم ایک یماما دا گورنل آیا سماما ਮਾਮਾ ਸੁਣਿਆ ਜੇ ਨਾ ਕਿਉਂ ਚੋਰੀ ਇਹਦਾ ਵੀ ਇਹ ਵੀ ਚੋਰੀ ਜੇ ਵਿਗੜਿਆ ਚੋਰੀ ਅਕਸਰ ਚੋਰੀ ਵਿਗੜੇ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਲਿਆ ਕੇ ਥੰਮੇ ਨਾਲ ਸਿਹਾਬਾ ਨੇ ਬੰਨਿਆ ਸਤੂਨ ਨਾਲ ਇਹ ਆਪਣਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਬੇਗਾਨਾ ਹੈ ਜਾਣਾ ਮੱਕੇ ਸੀ ਰਾਹ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਸਰਹੱਦ 'ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਅਤੇ ਮੁਹੱਦੇ ਸੀ ਨੇ ਲਿਆ ਕਦੀ ਇੱਧਰ ਜਾਂਦਾ ਕਦੀ ਇੱਧਰ ਜਾਂਦਾ ਕਦੀ ਇੱਧਰ ਜਾਂਦਾ ਸਿਹਾਬਾ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਆ ਜਿਹੜਾ ਇੱਧਰ ਕਦੀ ਇੱਧਰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਫੜ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਲਿਆ ਕੇ ਬੰਨ ਛੜਿਆ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਵੀ ਯਮਾਮਾ ਦਾ ਗਵਰਨਰ ਸੁਮਾਮਾ ਹੈ ਹਾਂ ਬਈ ਸੁਮਾਮਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਕਹਿੰਦਾ ਕੋਈ ਹਾਲ ਨਹੀਂ ਬੰਨ ਕੇ ਪੁੱਛਣਾ ਕੀ ਹਾਲ ਛੱਡ ਕੇ ਪੁੱਛ ਕੀ ਹਾਲ ਕਿੱਡੀ ਕਰਖਤ ਗੱਲ ਹੈ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਵਰਗਾ ਹੁੰਦਾ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਫੜ ਕੇ ਪਾਓ ਇਹਨੂੰ ਇੱਥੇ ਲੰਮਿਆ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਕੋ ਕੁੱਲੀ ਇਖਤਿਆਰਾਤ ਹੈ ਸਨ ਕਿ ਨਹੀਂ ਉਹ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਛੱਡੋ ਇਕੱਲਾ ਉਮਰ ਹੀ ਕਾਫੀ ਸੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨੁ ਹਮੇਸ਼ਾ ਪੈਗੰਬਰ ਦੇ ਸੱਜੇ ਅਬੂ ਬਕਰ ਬੈਠਾ ਖੱਬੇ ਉਮਰ ਬੈਠਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਔਰ ਤਲਵਾਰ ਦੇ ਦਸਤੇ ਤੇ ਹੱਥ ਬਿਲਕੁਲ ਗੜੀ ਇਸ਼ਾਰਾ ਅਬਰੂ ਹੋਏ ਇਹਦੀ ਗਰਦਨ ਹੋਏ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਪੈਰ ਹੋਏ ਲੇਕਿਨ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਵੀ ਇਸ ਚੌਧਰੀ ਦੀ ਰੋਟੀ ਮੇਰੇ ਘਰੋਂ ਆਏ ਅੱਲਾਹ ਕਿੰਨੀਆਂ ਰੋਟੀਆਂ ਆਈਆਂ ਪਤਾ ਜੀ ਸੱਤ ਰੋਟੀਆਂ ਅਤੇ ਗਲਵਾ ਦੁੱਧ ਆਇਆ ਰੋਟੀਆਂ ਵੀ ਨਬੀ ਦੇ ਘਰ ਦੀਆਂ ਅਤੇ ਨਬੀ ਦੀ ਊਠਣੀ ਦਾ ਦੁੱਧ ਇਹ ਸੱਤੇ ਰੋਟੀਆਂ ਖਾ ਗਿਆ ਗਲਵਾ ਦੁੱਧ ਦਾ ਪੀ ਗਿਆ ਸੱਤ ਦੁਪਹਿਰ ਸੱਤ ਸ਼ਾਮ 21 ਰੋਟੀਆਂ 3 ਗਲਵੀਆਂ ਦੁੱਧ ਅਜੇ ਮੁਸ਼ਰਕ ਬੱਧਾ ਆਈ ਜੇ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ 42 ਖਾਂਦਾ ਨਾ ਦੂਜੇ ਦਿਨ ਫਿਰ ਆਕਾ ਆਏ ਸੁਣਾ ਸੁਮਾਵਾਂ ਆਉਂਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਬਦਤਰੀਨ ਚਿਹਰਾ ਤੇਰਾ ਚਿਹਰਾ ਬਦਤਰੀਨ ਬਸਤੀ ਤੇਰੀ ਬਸਤੀ ਹਾਏ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲਾਮਾ ਸ਼ਹੀਦ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਬਰੀਲ ਵੀ ਗੈਜ਼ੋ ਖਜ਼ਬ 'ਚ ਆ ਗਿਆ ਹੋਵੇ ਇਹ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਨਾ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਬਰੀਲ ਵੀ ਗੈਜ਼ੋ ਖਜ਼ਬ 'ਚ ਆ ਗਿਆ ਹੋਵੇ ਲੇਕਿਨ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੁਸਕਰਾਉਣ ਵਾਲਾ ਮੁਸਕਰਾ ਉਮਰ ਦਾ ਹੱਥ ਤਲਵਾਰ ਦੇ ਦਸਤੇ 'ਤੇ ਕੰਮ ਰਿਹਾ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉਮਰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੁਮਾਮਾ ਤੂੰ ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਜੇ ਵੇਖ ਲੈਂਦਾ ਤਾਂ ਗੱਲ ਨਾ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਅਜੇ ਮੇਰਾ ਮਹਿਬੂਬ ਨਹੀਂ ਡਿਠਾ ਜਿਹਨੂੰ ਵੇਖਿਆ ਚੰਨ ਸ਼ਰਮਾਵੇ ਜੇ ਉਹ ਜਾਵੇ ਸੈਰ ਕਰਨ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਫਲਕ ਸਜਾਇਆ
जावे ज्यो रखे कदम जमी ते धरती खुश हो जावे बाबा सोना हुसन महीदा जिदी चाल न चली जावे अल्लाह अकबर कबीर आका चले गए अल्लाह तीसरे दिन आए नबी अली सलाम आका फरमाते ने सुमामा की हाल है आंदा इन तक्तुल तक्तुल अला जादमिन तुन इन तुनिम तुनिम अला मुनामिन अगर तू कत्ल करेगा बदला लैन वाले पीछे बड़े ने अगर तू छड़ देगा तेरे शाम दा बदला ही नहीं दे सकांगा जदों इन्नी गल ने की धमकी लाई ना फिर उमर दा हाथ तलवार दे दस्ते ते कम रहा लब फड़ फड़ा रहे ने अखां चो आंसू ने इशारा अबरू होए दी गर्दन मेरे सामने में बोलते हजरत उमर नू आका फरमांदे ने उमर कुछ चुप जा रुक जा इन्हू कुछ नहीं कर आका फरमांदे ने उमर आंदे ने अल्लाह रसूल अगर थोड़ी अजमत थोड़ा एहतराम अदब मेरे सामने मलूजे खातर ना होंदा जी कि हुण तुहानू चरोकड़ी गर्दन जमीन ते पई होनी सी लेकिन आका फरमांदे ने तीसरे रोज सरवर बैंदे आकोल ने किवे सुमामा तेरे कौड़े जे बोल ने उतारते वेख कीतियां अखी अंबोल ने ए शहर मदीना जिथे रहमत गफार दी कहिंदा सुमामा जेड़ा शहर मदीना है सुना जा नाम मेरा सड़ जांदा सीना है तेरे नाम थी मिनू डाडा इकीना है शकल ना बावे तेरी काल जा साड़ दी माज अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह जिद एदी उते तरस आया सरकारा नू छड़ दियो इनू हुक्म दे दिता यारा नू वड्डा चौधरी है इहदियां रस्सियां खोल दे जान दे सुमामा ने जो रस्सियां खुलियां ना इन्हें मसे नबी चो दुड़की लाई दुड़की समझते हो आंदे कदम अगे नू जा रहे ने दिल पिछे नू जा रहे अगे जाके ना खलो के ना आंदा सुमामा बड़े बड़े चौधरी वेखे जरनैल वेखे बादशाह वेखे हुकमरान वेखे पर एडे हौसले वाला अज तक को नहीं वेखे ऐदा ना जे नबी अलैहि सलातो व सलाम दा अखलाक उथे खलो के दिल विच सोचा दुड़ावदा दुश्मन ते इंज नहीं कोई रहम कमावदा मैं करदा रिया सख्ती पर ओ नरमी वखावदा ए खुलक गवाही देंदा अहमद सच यार दी इन्ना कलाला खोलो कि नाजी जिदा अखलाक सब तो अच्छा है ना आका फरमा दे ना उन्हों मैं जन्नत दे अंदर एक महल की जमानत देना कियामत दे दिन तराजू दे अंदर सब तो ज्यादा जिहड़ा वजन होना है ना वो अच्छे अखलाक का होना अच्छे अखलाक का वजन होना है सुबहान अल्लाह अच्छे अखलाक की वजह तो जन्नत च महल मिल जाए अच्छे अखलाक की वजह तो कियामत नू तराजू जिहड़ा वजनी हो जाए ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਕਿਹੜੀ ਇਹ ਹੁਣ ਕੀ ਆਉਂਦਾ ਜਿੰਨੀ ਤੇਜ਼ੀ 'ਚ ਗਿਆ ਉਦੋਂ ਦੁੱਗਣੀ ਤੇਜ਼ੀ 'ਚ ਵਾਪਸ ਨੱਸਿਆ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਮਾਹ ਤਮਾਮ ਮਸੇ ਨਬੀ ਦੇ ਕੱਚੇ ਸੇਨ ਚਾਕਾ ਬੈਠੇ ਸਾਹਮਣੇ ਗੇਟ 'ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰੀ ਸੁਮਾਮਾ ਖੜਾ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨਾ ਸੁਮਾਮਾ ਫਿਰ ਆ ਗਿਆ ਅੱਗੋਂ ਆਉਂਦਾ ਜੀ ਆਪਣਾ ਬਣਾ ਕੇ ਛੱਡ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਫਿਰ ਆ ਗਿਆ ਹੁਣ ਕੀ ਲੈਣਾ ਹੈ ਕਿਉਂ ਆਇਆ कलमा पढ़ाओ मिनू कर लो मुरीद जी अल्लाह सच्चे दी मन्ना सच्ची तौहीद जी तुसी ओ सच्चे रसूल दिलों हो गई तईद जी कसम खुदा दी नहीं गुंजैश इनकार दी कलमा पढ़िया मुसलमान हो गया लिया वे रोटी फिर सत रोटियां आईया ने कलमा पढ़न तो बाद ही कोई खादी
और जो शिरको बिदत का गंद निकलिया भाभी बनया ना वो एको ही खाधी किनिया खाधी ना सियाबा कह लगे कितने सत कितने एक फरमाया मुशरक सत्ता अंदर ही खाता है वाहिद एको ही खाता अल्लाह मक्के गया मक्यों यमामा च इन्हें कणक सप्लाई करता ही मक्के च इन्हें सप्लाई बंद कर दी अज तो बाद एक दाना भी मक्के नहीं जाना मक्के च कैद पै गया अबू सुफियान की क्यादत 12-13 चौधरी पगा बनिया यमामा को सुमामा को आ गए कह लगे सुमामा कणक बंद कर छड़ी आ सुमामा का नस जो इतों कणक मिलेगी हूँ मुहम्मद दुतियां चो मिलेगी परमन मदीने लै गया फिर कणक देंगे नस जो इतों अबू सुफियान तनाव बड़ा और दुनिया का मैं एक वाद वेख्या अबू सुफियान चौधरी जिन्हें जिंदगी झूठ नहीं बोलिया जो हिरकल ने सवाल किए सर ना अबू सुफियान को नबी अली इस्लाम के मुतलक सही बुखारी च हदीस है लम्मी एक झूठ नहीं इन्हें बोलिया मुहद्दिसीन आंदे ने दी सच्चाई की वजह तो अल्लाह ने कलमा नसीब कर दिता है चौधरी बड़ा समझदार भी बड़ा सी दूजे चौरी कह लगे मदीने चलीए कहना उत्थे ना जाया जे पता तो हम मक्के किए कटिया उन्हें छितर बड़ा मारना इतने बह के उन्हें चिट्ठी लिखो चिट्ठी की लिखी है दाद के तेरे भुखे देंदे दुहाइया ने सख्त तकलीफा बुढ़िया बाला ने पाइया ने तेरिया पैणा चाचिया फुफिया ते ताइया ने रोवन तुमाम भुख वल वल के मार दी जो चिट्ठी जाती है मेरे नबी नू पढ़ के सुनाई जाती है आका दियां रो रो के अखां तर हो जांदियां ने दाढ़ी भी तर हो गई है सिहाबा आंदे ने असीं भी रोई जाने आका फरमांदे ने मेरे सिहाबियो ऐ सिला रहमी जे पिंड वाले हो वह सिला रहमी नहीं कोई रिश्तेदार थोड़े नाल चंगा सलूक करदा तुसीं भी चंगा करदे हो वह चंगा बोलदा तुसीं भी चंगा बोलदे हो वह मंदा बोले तू चंगा बोलो मंदा वरते तू चंगा वरत इनू सिला रहमी आंदे ने जिहड़ा सिला रहमी करता है अल्लाह उहदी उम्र भी लम्मी कर देंदे ने अल्लाह उहदे रिज़क च भी इजाफा कर देंदे ने हुण मक्के वालिया ने किहड़ा दुख है जिहड़ा मेरे नबी नूं नहीं पुछाया हत्ता कि आप नूं मुसम्मम भी कहिंदे रहे शेबे भी तालब दी जेल च बंद कर दिता है बीवी बच्चिया समेत आका फरमाते ने मैं 2.5 साल तक दरख्तों के पत्ते खा खा के गुजारा करता रहा किते कमर ते ओजरियां रखियां किते गल च कपड़े पा के वट दिते किहड़ा जुलम है जिहड़ा इन्हां ने कीता लेकिन अले अल्लाहु अकबर कबीरा आका फरमांदे ने सुमामा नू जल्दी चिट्ठी लिखो ना मक्के वालियां दे छोटे छोटे बाल भुखे मर गए सुमामा हरम दे मुजावर पास काबे दे डेरे ने भावे ने काफर पर ए दाद के मेरे ने है जी असल चीज सिला रहमी रिश्तेदारी नू जोड़िया करो तोड़िया ना करो रिश्तेदारा ने चंगा सलूक कर मेरी एक गल अज नोट कर जेड़ा बंदा अपने गरीब रिश्तेदार का ख्याल रखता है ना वो मेजर बीमारी च पूरी जिंदगी मुबतला नहीं हो सकता मैं थोड़ा अजमाई गल दस अगर कोई भैन गरीब है वो हाथ से सिर रख सिर पर जाके ना हाथ रख वह मकान बनने वाला उन्होंने बना के दे तेन बड़ा रब ने दिता है तू खर्च करके वेचते सही कभी अपने भरावां वास्ते अपनियां भैणां वास्ते भी कुछ खर्च कर लिया करो तुसीं आंदे हो नहीं शरीका मारो इहनूं जे उत्थे मारो जे पानी ना लभे सिला रहमी किहनूं आंदे ने सिला रहमी उम्र भी लम्मी करदी है रिजक च भी इजाफा करदी है जिहड़ा बंदा रिश्तेदारी नूं जोड़दा तोड़दा नहीं कता तलकी नहीं करदा हज़रत अबू हुरैरा दे पिछे लखां दा इज्तिमा हुंदा सी जो दुआ कर लगते हैं ना आंदे भाई मजमे च कोई कता तलकी करने वाला बैठा उठ के टुर जाए उसकी वजह तो पूरे मजमे की दुआ कबूल नहीं होनी कि इहनूं तुसीं मामूली केस समझते जन्नत के अंदर कभी भी कता तलकी करने वाला दाखिल नहीं होएगा साडा की हिसाब है भरा को 6 पैसे ने माड़ा है अपने को जरा पैसे पूसे आ गए ने ठाठ बाड़ चंगी है अभी भाई उन्होंने भरा ही नहीं समझते उसके को रिश्ता लेना मौत दे समझते देना भी मौत समझते लोकां दियां लिया के घरां च बहाने अपनियां लोकां नूं देने अपनियां क्यों नहीं लैंदे भैणां को रिश्ते क्यों नहीं लैंदे भरावां नूं नाल क्यों नहीं तोड़दे की वजह है दीन इह कहिंदा वेखो नबी अली सलाम तो असलाम ते किहड़ा जुलम है जिहड़ा नहीं कीता लेकिन आका फरमांदे ने की ने
सुमामा हरम दे मुजावर पास काबे दे डेरे ने भावे ने काफर पर ए दाद के मेरे ने रब दे गुआंडी डाडे भुख ने उलेरे ने चंगी ए आदत नीओ बहुता गुस्सा नेक अबरार दी जोक हबीब वाली सीने नू ठार दी। चिठियां गईयां कनकां खुल गईयां वैन न कलाला खोलो कि नाजीम ए है अखलाक ए है सीरत इनू अपनाइए और इंशाअल्लाह तआला दुनिया भी समर जाएगी आखरत भी समर जाएगी। साड़ी जमात दे माशाअल्लाह बड़े सीनियर खतीब ने मौलाना इलियास मदनी साहब वो तशरीफ फरमा ने मेहरबानी करो सारे साथी जिन्होंने नबी अली सलाम ना प्यार है सारे तशरीफ रखो और उन्होंने तकरीर सुन के तो फिर जाए।